हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल एसके मैकेनिक में। आज अपने पास एक गाड़ी है, ये मारुति डिज़ायर नई की नई गाड़ी है, 2023 मॉडल है। कस्टमर की शिकायत, एक यूनिक शिकायत है इसके अंदर। आप देखना, वीडियो को लास्ट तक बने रहना। आपको वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक करना, कमेंट्स करना और सब्सक्राइब करना। इसके अंदर कस्टमर की ये शिकायत थी कि देखो, ये चाबी ऑन की अपन ने। चाबी ऑन करने के बाद ये सीट बेल्ट की जो लाइट है ना, बैठ जा, ये सीट बेल्ट की लाइट आ रही है, दिख रही होगी आपको। ये लाइट दिख रही होगी आपको, सीट बेल्ट की लाइट। तो कस्टमर की ये शिकायत थी कि इस गाड़ी के अंदर सीट बेल्ट लगाने के बाद भी लाइट कंपलसरी आ रही है। जैसे सीट बेल्ट, ये मैंने सीट बेल्ट लगा दी है, ये लगी हुई, आपको देख सकते हो सीट बेल्ट। ये एक लॉक है, इधर भी लॉक कर। ये न्यू मॉडल डिज़ायर है, 2023 मॉडल, देख सकते हो आप। फिर भी इसके अंदर लाइट आ रही है। तो अपने पास ये पहली बार प्रॉब्लम आई थी गाड़ी के अंदर। तो अपन ने क्या करा कि पूरी वायरिंग भी चेक की इसकी। वायरिंग चेक करने के बाद सब कुछ नहीं लगा, ना कोई चूहा का कोई शिकायत लगी कि भाई हो सकता है चूहे ने कोई वायरिंग काट दी हो, वो भी नहीं लगा। फिर मैंने यहाँ से बीसीएम के कपलर छुड़ा के भी, बीसीएम के कपलर भी अपने वापस हो सकता है यूज कॉन्टेक्ट हो, उसकी वजह से दिक्कत आ रही है, वो भी नहीं हुआ। फिर भी गाड़ी के अंदर दिक्कत आई। तो फिर अपन ने पता किया इसके बारे में। आपके पास भी अगर ये प्रॉब्लम आए, आपके पास भी अगर डिज़ायर गाड़ी और ये दिक्कत आ रही है, तो आपको क्या करना पड़ेगा इसके लिए। पहले जो गाड़ियाँ थी ना, उसके अंदर क्या होता है कि सबसे पहले जो शुरू में गाड़ी आई तो एक ही सीट को लॉक करते थे और सीट बेल्ट की लाइट चली जाती थी। फिर नए मॉडल की जो दूसरी गाड़ी आई वापस, तो उसके अंदर क्या कर दिया था कंपनी ने कि दो आदमी बैठेगा तो वहाँ पे भी कंपलसरी हो गया सीट बेल्ट लगाना। सीट बेल्ट लगानी ही पड़ेगी, तभी वो लाइट जाती थी। अब नए मॉडल 2023 के अंदर इन्होंने ये कर दिया है कंपलसरी। अब ये सीट बेल्ट है ना, मैं गाड़ी के अंदर पूरी वायरिंग कवर ववर सब खोल दिया, फिर ही प्रॉब्लम सोल्व नहीं हुई थी। ठीक है, इसके अंदर ये जो पीछे की तीनों सीट बेल्ट दिख रही है ना आपको, ये और एक ये मैंने छुड़ा रखी है। अब ये भी लगाऊंगा ना मैं, तो लाइट चली जाएगी। आपको मैं दिखाऊंगा, ये आप लगाना, मैं कूद, है ना, क्या आप लाइट आ रही है अभी दिख रही है। अब लगाना पीछे से, ये लोग जैसे पीछे से सीट बेल्ट लगे तो वो लाइट भी चली गई। तो क्या है, कम गाड़ी के अंदर दिक्कत कुछ नहीं है। ये अब ये गाड़ी के अंदर कंपलसरी कर दिया है कि अब आपको तीनों सीट बेल्ट लॉक करनी पड़ेगी पीछे से। और इसके अंदर एक ये आगे का तो ये सिस्टम है कि भाई आगे बैठने वाला बैठेगा तभी सीट बेल्ट लगानी है, लेकिन ऐसा नहीं है। अब ये पीछे के अंदर ऐसा कंपलसरी, भले पीछे कोई बैठा हो या नहीं बैठा हो, पीछे वाली कोई नहीं बैठा है, मैं भी छुड़ा दूंगा। देखो, ये मैं छुड़ा दूंगा तो लाइट वापस आ जाएगी, देखना। ये छुड़ेगी, लाइट आ गई, ये आप लॉक करिए, लाइट रुक गई। तो अब पीछे कोई बैठा हो या नहीं बैठा हो, तो भी ये अपन को देखनी पड़ेगी, क्या नाम है, सीट बेल्ट लगानी पड़ेगी। तो अगर आपको नई चीज़ जानकारी मिली हो तो मेरे चैनल को लाइक करना, कमेंट्स करना और सब्सक्राइब करना। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो। ये मारुति डिज़ायर 2023 के अंदर, ये गाड़ी के अंदर ये दिक्कत कुछ नहीं है, बस ये आती है गाड़ी के अंदर। अब कंपनी ने कंपलसरी कर दिया है। ठीक है, थैंक यू।